بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنا رحم اور کرم فرمائے۔ اسی کے ساتھ آج کے ولاگ کو کرتے ہیں جی شروع۔ تو فرینڈ، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پورے ورلڈ میں کرونا وائرس پھیل چکا ہے اور ہر طرف لاک ڈاؤن چل رہا ہے۔ تو آج جمعہ مبارک ہے، تو جمعہ مبارک بھی ہم نے آج گھر میں ہی نماز پڑھی ہے۔ اس سے پہلے ہر مسجد میں اعلان کیا گیا ہے کہ آج مسجد میں نماز جمعہ صرف 5 لوگوں کے لیے ادا کیا جائے گا، باقی جو بھی ہیں وہ اپنے گھروں میں نماز ادا کریں۔ تو اسی وجہ سے آج ہم نے نماز بھی گھر میں ہی ادا کی ہے۔ تو دعا کیجئے یہ برا وائرس جلدی ختم ہو جائے۔ سو فرینڈز، میں نے سوچا کہ آج ہم اپنے گھر میں جو بھی پودے ہم نے لگائے ہوئے ہیں وہ سارے میں آج آپ کو دکھاؤں گا، کیونکہ باہر تو لاک ڈاؤن ہے، باہر جا نہیں سکتے، پولیس والے سے پڑتے ہیں ڈنڈے، تو وہ ہم کھا نہیں سکتے۔ تو اسی وجہ سے ہم گھر میں ہی آج ولاگ شوٹ کریں گے، تو میرے ساتھ رہیے گا۔ ولاگ سٹارٹ کر لینے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جس نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ تو چلیے جلدی سے ولاگ کو سٹارٹ کر لیتے ہیں۔ اوکے فرینڈز، تو ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ہم نے کون کون سے پودے لگائے ہوئے ہیں۔ پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے اپنے گھر میں بہت سارے پودے لگائے ہوئے ہیں، چھوٹے بڑے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کچھ سبزیاں بھی لگائی ہوئی ہیں، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ باہر سے تو کوئی چیز آپ کو اچھی نہیں ملتی، اور اپنے گھر میں آپ لگائیں اور اچھا کھائیں، آپ کو یقین ہوتا ہے کہ آپ اچھا کھا رہے ہیں، اپنے ہاتھ کی محنت آپ خود کھا رہے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیں جی، وہ فرسٹ آف آل یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں، پیچھے یہ سارے یہاں سے لے کے وہاں تک سارے مالٹے لگے ہوئے ہیں، اور اس دفعہ اس سے ہم نے بہت سارے پھل اتارا ہے اور اپنے ریلیٹیوز میں شیئر کیا ہے، آگے پیچھے پڑوس میں بھی دیا ہے سب کو۔ تو بہت سارا یہ سردیوں میں اسپیشلی، جیسے آپ جانتے ہیں کہ مالٹا ایک اسپیشل فروٹ ہے، تو وہ ہمارے گھر سے بہت سارا مل سکتا ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ جب مالٹے لگیں گے تو میں اس کا بھی ولاگ شوٹ کروں گا اور آپ کو بھی چیک کرواؤں گا۔ تو اس کے بعد یہاں پر دیکھیں جی، اور اس سائڈ پہ دیکھیں تو یہ لگا ہوا ہے سیب، یہ سیب کا پودا ہے، دیکھیں بہت بڑا ہو گیا ابھی۔ یہ لگے ہوئے ہیں مالٹے، اور اس کے ساتھ ہے یہ انار کا پودا، اور یہ ہے زیتون۔ تو کافی سارے فرینڈز بعد میں بھی کہیں گے کہ زیتون ہمیں دکھائیں، تو میں آپ کو قریب سے یہ چیک کرواتا ہوں۔ یہ زیتون کا پودا ہے، اس سے زیتون لیا جاتا ہے، یہ زیتون کا پودا ہے جی، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہوتے ہی اس کلر میں، دیکھیں اس میں پھر پھل لگتا ہے، لیکن اس کا کوئی ٹائم پیریڈ ہے، اس کے بعد جا کے پھل لگتا ہے، تو وہ پھل اتارتے ہیں تو اس کے بعد زیتون کا آئل بنتا ہے۔ اور یہاں پر آگے دیکھیں تو ادھر بھی بہت سارے پودے ہم نے لگائے ہوئے ہیں، یا سارے آپ دیکھ سکتے ہیں، ادھر ہماری گاڑی بھی کھڑی ہوئی ہے۔ نیچے دیکھیں، یہ ہم نے لگایا ہوا ہے تھوم، تو اپنے گھر میں یہ اسپیشلی اتنی جگہ پڑی ہوئی ہے تو ہم نے یہ خود لگائے ہیں، اپنے ہاتھ کی محنت، اور بندہ چلتا پھرتا رہے گا تو صحت مند بھی رہے گا، اور یہ اچھی اچھی چیزیں بھی کھا لے گا، ضروری نہیں ہے کہ ہم باہر سے ہی کھائیں۔ یہ اس سائڈ پہ آئیں تو میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں یہ سارا تھوم لگا ہوا ہے، اس کے ساتھ یہ ابھی جگہ بنائی ہوئی ہے۔ یہاں پر ہم لگائیں گے بھنڈی، یہ ساری جگہ میں بھنڈی لگائیں گے، اور یہ لگا ہوا ہے سارا دھنیا، سبز دھنیا لگا ہوا ہے سارا، دیکھ سکتے ہیں ہر چیز اویل اپنے گھر سے آپ کر سکتے ہیں، آپ بھی اپنے گھر میں لگا سکتے ہیں۔ اور اس سائڈ پہ یہ دیکھیں جی، تو یہ سارے پیاز لگے ہوئے ہیں، ابھی یہ اتنے خاص ان کی گروتھ نہیں ہوئی، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ادھر دیکھیں یہ پرندے بیٹھے ہوئے ہیں، میں آپ کو زوم کروا کے چیک کرواتا ہوں، یہ دیکھیں۔ ولیج میں آپ جانتے ہوں گے یہ سبزہ اور اس طرح کے پرندے آپ کو بہت زیادہ ملتے ہیں، شہری جو ہوتے ہیں انہیں یہ چیز اویل نہیں ہوتی، بہت کم وہ سبزہ دیکھتے ہیں، وہ پرندے بھی بہت کم دیکھتے ہیں، زیادہ تر تو وہ چڑیا گھر جا کے ہی دیکھتے ہیں، ایسے عام نہیں دیکھتے۔ شام ٹائم اسپیشلی کے لیے ادھر مالٹے کھانے کے لیے
ये अभी ये माल्टे तो ख़त्म हो चुके हैं। तो पहले बहुत सारे पैरट्स आते थे, वो आके खाते थे। आगे चलते हैं जी, मैं आपको और दिखाता हूँ। ये लगा हुआ है जी, ये पौधा आप गैस करें किसका होगा। इसके साथ भी ये लगा हुआ है और उसके साथ भी लगा हुआ है। ये तीन चार पौधे इधर लगे हुए हैं और ये है नाशपाती। ये हमने पुदीना लगाया हुआ, अपने हमारे घर का ये पुदीना है। ये देखें, स्पेशली स्पेशली हमने ये जाली लगाई हुई है क्योंकि हमने इधर मुर्गियाँ भी रखी हुई हैं, तो मुर्गियाँ ये सारी जगह ख़राब कर देती हैं, तो इस वजह से इसकी केयर भी ज़रूरी है। यहाँ पर भी देखें, ये भी पौधे हर तरफ, ज़्यादा हमने पौधे लगाए हुए हैं क्योंकि मेरे बाबा को बहुत पसंद है पौधे। वो जब भी आते हैं ज़रूर लाते हैं पौधे, और ये चीज़ बहुत ख़ास है, ये आपने भी देखी होगी। ये है कड़ी पत्ता, इसको आप हांडी में भी यूज़ करते हैं। और ये भी आगे बहुत सारे पौधे लगाए हुए हैं। इस साइड पे भी देखें, ये भी माल्टा लगा हुआ है। अब ये भी माल्टा लगा हुआ है, इसमें अभी ये देखें फूल लग चुके हैं। ये फूल होते हैं और ये फूल इसका पूरा साल रहेगा, ये फूल बढ़ता रहेगा, फिर थोड़ा सा फल लगना शुरू होगा और उसके बाद ये बड़ा होता जाएगा, और जब सर्दियाँ आएंगी तो ये एक पूरी शेप में माल्टा तैयार हो जाएगा। इसके साथ ये लगा हुआ है जी नींबू, और ये नींबू आप देख सकते हैं, मैं आपको जूम करवा के चेक करवाता हूँ। तो इसके साथ भी आगे माल्टा लगा हुआ है और उसके साथ आगे लगा हुआ है नींबू। इधर ये लगी हुई है जी खुरमानी, ये आप देख सकते हैं, बहुत बड़ा दरख्त है। तो इसका यार एक मसला है कि इससे लग जाती है दीमक। यहाँ पे पहले दरख्त था, इधर पहले यही लगी हुई थी, इससे बहुत बड़ा दरख्त था तो बहुत फल भी लगता था। अब यहाँ पर भी देख सकते हैं कि इसे फल लगा हुआ है, फ्रूट देख सकते हैं आप, ये खुरमानी लगी हुई है और ये बहुत ही मज़े की होती है। पिछली दफ़ा भी हमने इसे खाई थी, अभी भी बहुत सारा इसके साथ फ्रूट लगा हुआ है, तो इसे दीमक लग जाती है तो फिर ये सारा ख़राब हो जाता है। तकरीबन 2-3 साल ये रहता है और उसके बाद ये ख़त्म हो जाता है। इसके साथ ये मौसमी माल्टा लगा हुआ है, ये जिसे आप शुगर फ्री भी कहते हैं, ये वो माल्टा लगा हुआ है। 2 पीस ये लगे हुए हैं और इसके साथ लगे हुए हैं जापानी नींबू, बड़े बड़े जो नींबू होते हैं, ये वो नींबू लगे हुए हैं। और ये जो बड़ा दरख्त है, ये है जापानी फल का। यहाँ देखें तो ये लुकाट का दरख्त है और ये छोटे छोटे हैं, अभी इन पे ये फल नहीं लगा हुआ, लेकिन ये लुकाट का बहुत बड़ा हो गया। इस पे आप देखें तो ये इसका फल लगा हुआ है, ये देखें, ये देखें, ये भी देखें, और यहाँ पर देखें बहुत ज़्यादा लगा हुआ है। हमारी साइड पे ये बहुत ज़्यादा लगता है, जो कलर कार है उस साइड पे इसके बहुत बड़े बड़े बाग हैं, तो वहाँ से ये सारा फ्रूट आगे मंडियों में जाता है, वहाँ पर सेल होता है। इधर ये देखें, ये भी खुरमानी लगी हुई है, ये बादाम लगा हुआ है, बादाम, ये देखें, बादाम पहले इस शेप में होता है, जब ये बड़ा होता है फिर ये फट जाता है, अंदर से बादाम बाहर निकलता है, लेकिन वो बादाम बाहर नहीं निकलता, इसकी ये गिरी होती है, उस गिरी के अंदर से फिर बादाम बाहर निकलता है, वो आपने ख़ुद निकालना है, ये ख़ुद बाहर नहीं आता। ये देखें, ये भी खुरमानी लगी हुई है। लेकिन फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैंने आपको ये साइड पूरी चेक करवा दी है, तो अभी चलते हैं, मैं आपको छोटे छोटे जो हमने गमलों में लगाए हुए हैं पौधे वो दिखाता हूँ। सो स्पेशली मैं आपको 2 छोटे फ्लावर्स दिखाऊंगा, जो कि उनमें एक बहुत ही कमाल का राज है, और एक साथ एक और भी पौधा है वो भी आपको चेक करवाऊंगा, तो ब्लॉग के साथ जुड़िए रहिएगा। सो यहाँ से देख सकते हैं कि गमले स्टार्ट हो रहे हैं, ये फ्लावर है देखें बहुत ही कमाल का, 2-3 शेड में। इसके साथ ये भी एक बहुत ही डेकोरेशन वाला छोटा सा पौधा है, इसके साथ आगे हैं, ये फ्लावर है, ये भी फ्लावर जो गुलाब जिसे कहते हैं। तो यार ये जो चीज़ है ना, बहुत ही कमाल की चीज़ है, और ये चीज़ इसके साथ, ये चीज़,
अब मैं आपको बताता हूँ कि इनमें क्या छुपा राज है। तो ये जो चीज़ है, इसके फ्लावर अभी तो रोशनी है ना, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि धूप निकली हुई है, तो रोशनी में ये बाहर आ जाते हैं, मतलब इनकी पत्तियाँ, ये पत्तियाँ खुल जाती हैं, और जब रात पड़ती है, अंधेरा होता है, तो ये बंद हो जाते हैं। अब यहाँ पर ये आप देखें, तो इस पौधे को कहते हैं परफ्यूम। ये इसके पास जाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छे परफ्यूम की खुशबू आएगी, ये बहुत ही अच्छा खुशबू वाला छोटा सा पौधा है, अभी ये बड़ा हो रहा है। तो ये जो पौधा है, इसके साथ अभी देखिए ये तीन फ्लावर लगे हुए हैं, ये भी इनमें जो छुपा राज है वो ये है कि ये दिन में इस तरह खुल जाते हैं इसकी पत्तियाँ, और रात में ये इस तरह करके बंद हो जाती हैं, मतलब इस तरह करके बंद हो जाती हैं, फिर जब रोशनी होती है तो ये फूल खिल जाती हैं। अब ये देखिए पीछे एक और निकल रहा है, तो इसके साथ आगे आए तो यहाँ पर भी आगे बहुत से हमने लगाए हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। अगर आपको कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट्स में कर सकते हैं, मैं आपको इंशाल्लाह ज़रूर आंसर करूँगा। ये देखें बहुत अच्छी बेल है, और ये फ्लावर भी वैसे ही है, दिन में ये खिल जाते हैं और रात में ये बंद हो जाते हैं, ये भी देखें रोज़ यहाँ पर ये भी लगाए हुए हैं हमने, ये देखें। तो यहाँ पर हमने लगाए हैं जी अंगूर को लगाया, ये अभी मैंने लगाया थोड़ी देर पहले, ये इस गमले में था, इसे निकाल के फिर इधर लगा दिया। यहाँ पर आगे आए तो यहाँ पर भी हमने बहुत सारे लगाए हुए हैं, इस साइड पर भी आए तो यहाँ पर भी हमने डेकोरेशन वाले बहुत सारे छोटे छोटे पौधे लगाए हुए हैं, ये भी बेल लगी हुई है। आप ऊपर जाके वो देखें, ये छोटी सी चिड़िया होती है, ये उसने घोंसला बनाया हुआ है यहाँ पर, देखें कितना मज़े का बना हुआ है। इस तरह अगर आप बनाएं या इंसान इस तरह का नहीं बना सकता यकीनन। यहाँ पर आगे देखें तो हम बहुत सारे यहाँ पर भी, और इस साइड पर भी देखें तो वो एंड तक, उस साइड से आगे भी हैं, दो तीन पौधे आगे हैं हर तरह। ओके जी, तो यहाँ पर मैंने आपको हर तरह के, हर फल वाला, डेकोरेशन वाला, बहुत सारे यार आपको पौधे दिखाए हैं, और ये सारे हमने अपने घर में लगाए हुए हैं, और ये जो दिखने में इतने खूबसूरत लग रहे हैं, इनके पीछे बहुत सारी मेहनत होती है, डेली इनको पानी देना है, इनकी देखभाल करनी है, अगर कोई ख़राब हो रहा है तो उसमें दवाई डालनी है, उसकी बहुत सारी केयर करनी पड़ती है, इसी तरह फिर ये खिलते हैं, वो अच्छे भी लगते हैं, लेकिन मेहनत पहले होती है और उसके बाद मेहनत का सिला ऐसे मिलता है। तो आप भी यार ज़रूर अपने घर में लगाएं, पौधों से हम ऑक्सीजन लेते हैं, तो आपके घर में ऑक्सीजन बहुत सारी हो जाएगी, आपको इनहेल में कोई टेंशन परेशानी नहीं होगी। पौधे जो डेकोरेशन वाले हैं, चाहे वो फल वाले क्यों ना हो, डेकोरेशन वाले हों, जो भी आप अपने घर में लगाते हैं, आपके घर में अलग से ये लुक बना देते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। इसी के साथ आज के व्लॉग को यहीं पे करते हैं एंड, इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आपको मिलेंगे एक दफ़ा फिर। इसी के साथ उसामा फ़याज़ को दीजिए इजाज़त, दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।